अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये प्रॉब्लम थी बैक साइड पे ना, ये दर्द था। तो मैंने ना काफ़ी डॉक्टर साहब से इलाज करवाया, लेकिन ये डॉक्टर साहब डॉक्टर एहसन तकवीम साहब, इनके पास में आया हूँ। तो इन्होंने मुझे ट्रीटमेंट किया तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इसका रिज़ल्ट जो है वो 90% है इंशाल्लाह। मैं काफ़ी बेहतर फ़ील कर रहा हूँ और इनका जो है ना डॉक्टर साहब का बहुत शुक्रिया। इन्होंने मुझे अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट किया और इससे मैं बहुत ज़्यादा बेहतर हूँ और आराम भी है मुझे।